अरे रहीम भाई। अरे राम भाई और सब। हाँ ठीक है ना। सुबह कैसा इलेक्शन का तैयारी चल रहा है, जा रहे वोट देना और क्या? किसको वोट दे रहे हैं आप? भाई हमरा कोई ये नहीं है भाई, किसी में भी दे देंगे। आप किस में दे रहे हो भाई? बीजेपी के अलावा किसी को वोट नहीं देंगे भाई। ऐसा बात कर रहे हो भाई? बीजेपी पार्टी है एक ही तो। अरे भाई जरा सुनिए भाई जरा। क्या भाई? क्या नाम है आपका? मेरा नाम राम है। ये कौन है आपके? ये मेरे दोस्त है। और आपका क्या नाम भाई? मेरा नाम रहीम है भाई। ये आपके कौन है? दोस्त है भाई। आप लोग जो कल करने जा रहे हैं इसका परिणाम क्या होगा मालूम है? क्या होगा? वोट देना जाना। अभी जो आप लोग जो घूम रहे एक साथ, राम और रहीम, 4 तारीख के बाद आप लोग नहीं घूम पाइएगा। कहा है ऐसा भाई? क्या ऐसा? आप दीजिएगा बीजेपी में, आप किसी को भी दे दीजिएगा, जी। लेकिन यहाँ जो टीएमसी पार्टी है जो हम लोग को अमन चैन सुकून से जो चल रहा है, ममता दीदी हम लोग को जो चला रही है, वो पार्टी तो फिर चले जाएगा, चाहे बीजेपी आ जाए या कोई अदर पार्टी आ जाए। लेकिन फिर जो क्या होगा आप लोग को मालूम है? ये यूपी बिहार बन जाएगा। ये बंगाल हम लोग का नहीं रहा है। टीएमसी इसके माने क्या मालूम है आप लोग को? टी से टेम्पल, एम से मॉस्क्यू और सी से चर्च। यानी ये पार्टी ऐसा है जो तीनों धर्म को लेकर चलती है, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सबको लेकर चलती है पार्टी। और इसको जो आप लोग जो हल्का में ले रहे हैं, आप बोले हम बीजेपी में दे रही हैं। यहाँ पार्टी को हिंदू पार्टी कोई नहीं है, ना ही कोई मुसलमान पार्टी है। ये यहाँ जो हम लोग का बंगाल में जो पार्टी है ना, ये सबके लिए है, हिंदू के लिए भी है, मुसलमान के लिए भी है, सिख के लिए भी है, ईसाई के लिए भी है। बात तो सही है भाई। तो आप लोग इस बारे में सोचिए, थोड़ा गहराई से सोचिए कि कल क्या करना है आप लोग को। आप लोग का एक सोच, एक इरादा आप लोग का जो है ऊपर की तरफ जाएगा। सबसे हाथ जोड़ के विनती किया जाए कि टीएमसी को वोट दिए। हमसे भी गलती हो गई है, हम लोग भी ऐसा सोच बना के रखे, मगर यहाँ तो हम लोग का कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, भाईचारगी में हम लोग रहते हैं। आप लोग जो आज जो हाँ भाई। घूम रहे हैं, तो 4 तारीख के बाद ऐसा नहीं हो पाएगा अगर ममता दीदी नहीं रही। ये चीज तो हम लोग को पहले सोचना चाहिए। भाई का बहुत शुक्रिया, भाई ने हम लोगों के यहाँ 100 बार बुलवा दिया। ठीक है। आप हम लोग लोग जो है सबों सभी से घर में हाथ भी जोड़ के जाके विनती करते हैं कि तृणमूल कांग्रेस को जिताएं।